अशोक लीलैंड 2820 टिपर में एच सीरीज का BS6 मानक वाला इंजन आता है, जो कि iGen 6 तकनीक के साथ बना है। यह इंजन ज्यादा ताकत के साथ ही अच्छी माइलेज के लिए भी जाना जाता है। इसके इंजन की ताकत 200 हॉर्स पावर की होती है, जो यह 2400 इंजन रेटेड RPM पर जनरेट करता है, और इसकी अधिकतम टॉर्क 700 न्यूटन मीटर की होती है, जो यह 1200 से 1900 RPM पर जनरेट करता है। क्लच की बात करें तो इस टिपर में 380 mm के डायमीटर वाली सिंगल ड्राई प्लेट सेरामिक क्लच एयर असिस्टेड हाइड्रोलिक बूस्टर के साथ आती है। इसका ट्रांसमिशन मैनुअल टाइप का होता है, जिसमें गियर स्पीड के लिए आपको 2 ऑप्शन मिलते हैं। आप 6 स्पीड और 9 स्पीड में से कोई सा भी विकल्प चुन सकते हैं।